सत श्री अकाल। मैं रकेश कुमार सन ऑफ श्री सतगुरदास विलेज मुनार कपूरथला का रहने वाला हाँ। मेरी साह विच लैन विच बहुत ज़्यादा मैनूं तकलीफ सी। मेरे गुर्दे किडनियाँ खराब हो चुकियाँ सी। मैं जदों इत्थे आया मेरा बहुत बुरा हाल सी, पर इत्थों के डॉक्टरां ने ते इत्थों के स्टाफ ने मेरी बहुत वधिया केयर की है, जिहदे करके मैं बिल्कुल हुण सही हो गया। तो मैनूं इन्हां ने हुण अज डिस्चार्ज कर दिता है तो मैं बिल्कुल सही सलामत अपने घर जा रहा हाँ। मेरे वर्गा कोई होर भी मरीज़ है तो वो अपना इलाज करवाउण वास्ते इस हॉस्पिटल विच आ सकदा।